किसान हर सुबह को खोलता, मुर्गियां बाहर निकल जाती, लेकिन एक तोता आता और कुआप में घुसकर बैठ जाता। किसान सोचता, तोता मुर्गियों के साथ क्यों रहता है। एक दिन उसने तोते का पीछा किया। तोता कुआप से एक अंडा उठाता और उड़कर आम के पेड़ तक ले जाता। जब किसान पास पहुंचा तो देखा वहां एक घायल मैना बैठी थी, उड़ नहीं सकती थी। तोता उसके लिए अंडा लाता था ताकि वो भूखी न रहे। किसान ने दोनों के लिए एक पेड़ पर घर बना दिया, लेकिन तोता बोला, सब्सक्राइब नहीं किया तो मैं तुम्हारे कान काट लूंगा।